हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि वन प्लस टैब में आप लोग साउंड प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हो। अगर आपके टैब में भी साउंड प्रॉब्लम हो रहा है गाइस, तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए। और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने टैब के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर से नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेना है। थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन करते ही यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा साउंड का, तो इस साउंड के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर साउंड के सेटिंग्स में बहुत सारे ऑप्शंस होंगे। अगर आपके टैब में ये साइलेंट मोड ऑन होगा तब भी आपके टैब में साउंड प्रॉब्लम देखने को मिलेगा, तो इसको ऑफ कर देना है। डू नॉट डिस्टर्ब पे क्लिक करना है। अगर ये डू नॉट डिस्टर्ब ऑन है तब भी साउंड प्रॉब्लम देखने को मिलेगा, नोटिफिकेशन का साउंड नहीं आएगा, तो इसको भी आप लोग ऑफ कर दीजिए। उसके बाद बैक आना है। जो यहाँ पर साउंड का जो यहाँ पर वॉल्यूम्स है इसको एकदम फुल करके रखना है, कुछ इस तरीके से। इन सबको जो एकदम फुल करके रखिएगा। इस फुल करके रखने से आपका जो ये साउंड प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा नोटिफिकेशन साउंड का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करने में देखने को मिलेगा यहाँ पर ये नन पे सेट होगा। अगर ये नन पे सेट है तो आपको साउंड प्रॉब्लम देखने को मिलेगा गाइस। तो यहाँ पर से आप लोग नोटिफिकेशन को चूज़ कर लीजिए। नोटिफिकेशन टोन को चूज़ करने के बाद बैक कर दीजिए। नन पे सेट करके मत रखिए, तो आपको नोटिफिकेशन साउंड वगैरह जो वो नहीं मिलेगा सुनने को। अगर फिर भी साउंड प्रॉब्लम हो रहा है गाइस, तो आप लोग जो अपने इस टैब को एक बार पावर ऑफ करके ऑन कर सकते हो। अगर फिर भी प्रॉब्लम सेम हो रहा है तो आप लोग अपने लोकल सर्विस सेंटर में जाके आप लोग दिखा सकते हो गाइस। आपका स्पीकर जो वो ख़राब हो सकता है, तो ऐसे करके जो है आप लोग अपने वन प्लस टैब में आप लोग साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।